HP का गेमिंग लैपटॉप विक्टस सीरीज में 8 जीबी का 2 रैम लगा हुआ है 3200 मेगाहर्ट्ज में DDR4 और दोनों रैम स्लॉट फुल है। ऐसे में हम एक 8 जीबी का हटा के 16 जीबी का सेम मेगाहर्ट्ज में लगाएंगे तो क्या कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगा। आओ इसको समझते। देखो चैट जीपीटी वाले भैया बोल रहे हैं लगा सकते, कोई दिक्कत नहीं, 8 जीबी से 16 जीबी हो जाएगा और परफॉर्मेंस भी बढ़ जाएगा और सिस्टम डुअल चैनल में भी काम करेगा। अगर 3200 मेगाहर्ट्ज में सेम लगाएंगे तो बस ध्यान देना होगा जो नया रैम लगा रहा है ब्रांड लोकल ना हो और CL लेटेंसी का जो टाइमिंग है उससे बहुत ज्यादा अलग ना हो। तो भैया हम भी ऐसा ही किया, एक तो 8 जीबी का हटा दिया और एक क्रूसियल का 3200 मेगाहर्ट्ज में डायरेक्ट 16 जीबी का लगा दिया। इससे रैम तो बढ़ गया 16 जीबी और परफॉर्मेंस भी बढ़ गया। तो ऐसे में तुम भी कर सकते हो, लेकिन जो बात बोले उसका ध्यान रखना होगा तब। खैर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ठोक के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। खत्म।